हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और एक्साइटिंग नए वीडियो में। और आज हम बात करेंगे एक स्मार्ट एलईडी बल्ब के बारे में जो कि आता है विप्रो कंपनी की तरफ से। ये एक स्मार्ट एलईडी बल्ब है जिसको आप अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो और इसमें आपको RGB लाइट्स मिलता है और इसमें आपको 16 मिलियन कलर्स का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलेगा, इसको कैसे सेटअप करना है, इसका पूरा प्रोसेस मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इसके खास फीचर्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा और ये भी बताऊंगा कि ये आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं। तो बिना किसी तरीके चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और वीडियो शुरू होने से पहले आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। अगर आपको यह बल्ब खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इसका मुझे पड़ा है 520 रुपीज ऑफर में। और अगर आपको इसका करंट प्राइस देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उसको आप जरूर एक बार चेक करना। साइड में आपको इसका स्पेसिफिकेशंस दिखाई देगा, जैसे ही इसमें आपको 8GB का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 16 मिलियन का कलर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको एलेक्सा वॉइस कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है और इसको आप गूगल असिस्टेंट के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसमें आपको शेड्यूल टाइमर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ये जो बल्ब है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज वाईफाई को सपोर्ट करता है। तो चले करते हैं इसको ओपन और देखते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलेगा। तो बॉक्स के अंदर आपको मिल जाता है एक यूज़र गाइड और इसके बाद आपको मिल जाता है बल्ब जो कि कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा। दिखने में नॉर्मल बल्ब जैसा ही दिखता है, लेकिन इसका जो वेट है वो नॉर्मल बल्ब से काफ़ी ज़्यादा है। जब भी आप इसको हाथ में पकड़ेंगे तो आपको जो वेट है वो फील होता हुआ दिखेगा। बल्ब में आपको मिल जाएगा विप्रो का ब्रांडिंग, इसके साथ आपको इसमें मॉडल नंबर मिल जाएगा, इसका जो मैक्सिमम पावर आउटपुट है वो भी देखने को मिल जाएगा। और ये जो बल्ब है ये BIS सर्टिफाइड है और इसका जो बेस कैप है ये B22 है। मतलब आप इसको कोई भी इंडियन बल्ब सॉकेट में इसको इजीली लगा सकते हो। नॉर्मल जो स्मार्ट बल्ब होता है ये B22 के साथ नहीं आता है, इसीलिए आपको एक अलग से एक एडेप्टर खरीदना होता है। लेकिन इस केस में आपको कोई भी एडेप्टर का ज़रूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्टली कोई भी बल्ब सॉकेट में इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको इसको अपने स्मार्टफोन के साथ पेयर करना है और इसको इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए एक B22 सॉकेट लेके आया हूँ जिसको मैं मेरे एक्सटेंशन पावर कॉर्ड के साथ यहाँ पर अटैच कर रहा हूँ। आप इसको कोई भी नॉर्मल बल्ब सॉकेट में इजीली इंसर्ट कर सकते हो। तो अभी मैं जो स्विच है इसको मैं ऑन कर देता हूँ और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो बल्ब है ये नॉर्मल बल्ब जैसा यहाँ पर ग्लो कर रहा है। और अभी आपको स्मार्टफोन लेना है और इसके बाद सर्च करना है विप्रो नेक्स्ट और आपके सामने आ जाएगा विप्रो नेक्स्ट स्मार्ट होम नाम का एक एप्लीकेशन जो कि आपको सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको रजिस्टर्ड करना होगा कोई भी ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से। तो सबसे पहले आप इसको रजिस्टर्ड कर लीजिए। इसके बाद आपके स्मार्टफोन को अपने घर का जो राउटर है उसके साथ कनेक्ट करना होगा वाईफाई के जरिए। और अगर आपके पास कोई भी राउटर नहीं है तो आप कोई भी दूसरा स्मार्टफोन लीजिए और उसका जो हॉटस्पॉट है उसको आप ओपन कर लीजिए। इसके बाद आपको जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है और उसके बाद देखिए ऊपर में आपको एक प्लस आइकॉन दिखाई देगा तो उसको आपको टैप करना है। इसके बाद आपको कुछ यहाँ पर ऑप्शंस दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए जो थर्ड ऑप्शन है मतलब जो लाइटिंग वाईफाई है उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपका जो बल्ब है इसको आपको रीसेट करना होगा। तो सबसे पहले जो पावर स्विच है इसको आप ऑफ कर लीजिए। इसके बाद आपको इसको 3 बार ऑन करना होगा, मतलब एक बार ऑन कीजिए, ऑफ कीजिए, उसके बाद फिर से ऑन कीजिए, ऑफ कीजिए और उसके बाद फिर से ऑन कीजिए। और उसके बाद देखिए जो बल्ब है बिल्कुल ऐसे ब्लिंक होता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद देखिए आपको नीचे यहाँ पर कॉन्फर्म का ऑप्शन दिखाई देगा तो उसको आपको टैप करना होगा। इसके बाद वाईफाई का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको जो राउटर है या फिर आपके मोबाइल का जो हॉटस्पॉट है इसको आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपका जो वाईफाई का पासवर्ड है उसको भी आपको यहाँ पर पुट करना है और इसके बाद जो कॉन्फर्म है इसको आप दबा दीजिए। और इसके बाद ये कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही सेकंड में आपका जो बल्ब है ये मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। और ये लीजिए हमारा जो बल्ब है ये कनेक्ट हो चुका है और अभी आपको कुछ इस टाइप का एक इंटरफेस दिखाई देगा। तो यह से जो बल्ब है इसको आप ऑफ या फिर ऑन कर सकते हो बिल्कुल ऐसे। और ऐसे जो बल्ब का ब्राइटनेस है इसको आप कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। और इसके ऊपर आपको एक डायल दिखाई देगा, यहाँ से आप जो बल्ब का वाइटनेस है इसको आप कंट्रोल कर सकते हो। मतलब कितना ब्लूइश या फिर कितना येलोइश चाहिए आप इसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो।
इसके बाद मिल जाता है कलर का ऑप्शन। तो आप यहाँ से कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हो और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो बल्ब का कलर है वो भी यहाँ पर चेंज होता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पर आपको 16 मिलियन कलर सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि आप कोई भी कलर से जो बल्ब है इसको आप कलर दे सकते हो। और इसके बाद आपको कुछ प्री लोडेड मोड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप नाइट मोड या फिर रीडिंग मोड या फिर वर्क मोड को सिलेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ साथ अगर आपको पार्टी मोड चाहिए तो कुछ ऐसे आप पार्टी मोड को सिलेक्ट कर सकते हो, जहाँ पर जो बल्ब का जो कलर है वो चेंज होता हुआ दिखाई देगा। और इसी के साथ साथ आपको ब्रीदिंग मोड भी देखने को मिल जाता है, जहाँ से जो कलर है वो ब्रीदिंग मोड में चेंज होता हुआ दिखाई देगा, जो कि दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। और इसी के साथ साथ आपको टाइमर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है इसी बल्ब में। तो ये जो विप्रो स्मार्ट बल्ब है ये काफ़ी अच्छा है, बहुत सारे कलर इसमें सपोर्टेड है। इसको आप इजीली आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हो और इसको आप नॉर्मल बल्ब जैसा भी आप इसको अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हो। इसका पावर आउटपुट है 9 वाट का, मतलब इसका जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी अच्छा है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, मैं बहुत बार ट्राई किया लेकिन जो वॉइस असिस्टेंट है ये ठीक से कनेक्ट नहीं हो रहा है। ओवरऑल ये बल्ब काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे प्राइस टैग के साथ आता है। आप इसको इजीली अमेज़ॉन से खरीद सकते हो। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप ज़रूर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आपके दोस्त के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू एंड गुड बाय।